दोस्तों लग रहा है कि दूर कहीं खेत में कोई हग रहा है। मुझे दूर से दिख रहा। अभी मैं उसको नहीं छोड़ूंगा। मैं तो निकल, नहीं तो मैं पत्थर से तेरी खोपड़ी फोड़ दूंगा। तू निकला, तू निकल साले, जल्दी से निकल। अरे ये तो लड़की है। अरे मैं नहीं हग रही थी, मैं तो यहाँ घूम रहे थे। अरे मैं बहुत दिन से देख रहा हूँ तो लड़की, इसलिए तुझे छोड़ रहा हूँ। अरे क्या बात कर रहे हो, ये लड़की तो नहीं हो सकती। तू घूम, पीछे घूम। अरे मारो मारो साले को, मारो मारो। अगर तुमने दोबारा से यहाँ देखी तो तेरी खैर नहीं। तो सोच ले तो क्या कर रही थी। ये हमारा गन्ने को पूरा ख़राब कर दे रही थी। ये दोस्त देख, उधर तो पिटाई मारपीट लग रहा है। दोस्त चलो चलते हैं, देखते हैं क्या हो रहा है। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। दूसरे पार्ट में देखेंगे इसके साथ क्या हुआ।